हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय मिनी व्लॉग। तो गाइस, हम जा रहे हैं पार्क में। ये डुअड्डा का पार्क है और हम यहाँ घूमने आए हैं आज। और ये डुअड्डा की मस्जिद है और ये ऑफिस है यहाँ का। बहुत ऑफिस है इसमें। ये हम पार्क में जा रहे हैं बच्चों के साथ, फैमिली भी है। और अब हम जाएंगे इधर से मंदिर जो डुअड्डा कोटद्वार के बीच में है। ये है दुर्गा देवी मंदिर। ये डुअड्डा और कोटद्वार के बीच में आती है ये दुर्गा देवी मंदिर। फेमस मंदिर है ये भी। ये सब बैठे हैं।